असलमकुम नाजरीन बिसमिल्लर रहीम रब शराली सदरी व वसरलीमरी वहदतानी यफ़ह कौली मसलआला मोहम्मद वाहआ मोहम्मदिन कमासब्राहिमा वाहिम इन न का हमदुम मजीद देखिए बहुत मामूली सानवान है मैं ख़रबूजे के ऊपर तो दे चुकी हूँ एक पोस्ट लेकिन आज खरबूजे के बीजों के लिए बता रही हूँ। आप चार मंज़ लेने जाते हैं ना बाजार में तो उनमें एक मंज़ ये भी होता है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या कुछ नेमतें बनाई हैं बताइए। अब खरबूजे के बीजों को ले लीजिए। क्या फवाद हैं? दिल की सेहत को बेहतर करते हैं और कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करते हैं और दिल की रगों को खोलते हैं इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स और फाइबर होता है जिनका ताल्लुक़ दिल के अमराज से होता है रिलेटेड और खरबूजे के बीज अमराज कल्ब को के इम्कान को कम से कम करते हैं ये बीज प्रोटीन फाइबर सेहतमंद चिकनाई, वाइटामस और मदनियात का एक बहुत अच्छा ज़रिया है कैंसर के ख़तरे को कम से कम करते हैं और इंसानी जिल्द की सेहत में जिल्द की सेहत में देखिए सेहत अलग चीज़ है और जिल्द की सेहत अलग चीज़ है जिल्द की सेहत में बेहतरी लाते हैं इनमें यादाश्त को बेहतर बनाने की बेहतरीन सलाहियत होती है और इनमें बेहतरीन बीजों में ऐसे बेहतरीन गजाई अज्जा शामिल होते हैं जो आपके दमाग को तंदुरुस्त रखने में मदद देते हैं जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स शामिल हैं ये इजाफ़ी खसूसियात याददाश्त को बेहतर बनाती है और इल्मी तौर पर तालब इलों के लिए या बड़ों के लिए या वो लोग जो जिनके जो के भूलने के मरज़ में मुबला हो रहे हैं इन बीजों को ज़रूर इस्तेमाल करें वाइटामिन बी की मौजूदगी दमागी सेहत को बेहतर बनाती है और दमाग में याददाश्त को बेहतर रखने में मदद फराहम करती है आपको याद होगा जो के थोड़े मेरी जैसे उम्र के लोग हैं उनको ज़रूर याद होगा कि जब खरबूज़ा हमारे यहाँ खा लिया जाता था तो फिर हमारे यहाँ उसको वो करते थे उसके बीजों को सूखा लिया करते थे और जब फैला के रख देते थे धूप में वो दो तीन दिन में सूख जाते थे फिर सब बैठ के उसको छील छील के खाते थे अब तो ज़माना ऐसा लग गया है कि कहाँ बीज कहाँ छीलना कहाँ रखना सब कुछ मशीनी दौर के पीछे चला गया है हाँ तो मैं बता रही थी कि ये दिमागी सेहत को बेहतर बनाने में याददाश्त को बेहतर बनाने में बड़ी बेहतरीन चीज़ होते हैं अब इसके दूसरे फ़वाद जैसा कि हम जानते हैं कि यह सेहत के ख़जानों से भरपूर बीज है और वजन कम करने में भी माविन है और ख़ास तौर से ये मर्दों को भी ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए ये गजाई अज्जा में जिंक जैसी चीज़ फ्राहम करते हैं खरबूजों खरबूजे के बीजों में जिंक का एक बहुत अच्छा वो पाया जाता है मकदार पाई जाती है जो कि घर के तमाम लोगों के लिए बिलखसूस मर्दों के लिए बहुत अच्छा साबित होता है अब ये जमाना तो है नहीं कि बीज बीच में सुखा लिए और फिर बीच में रख लिया और घर के सब लोग बैठ गए उसे खाने के लिए अब तो बाजार से ही जाके लाया जा सकता है और जैसा कि यहाँ पे तरीक़ा है हमारे मुल्क में भी तरीक़ा है कि ज़रूर लाते हैं और खाते हैं और लेकिन महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि सिर्फ खाना खाना ही बहुत मुश्किल हो रहा है लोगों का ना कि ये ये तो इजाफ़ी चीज़ें हुई ना तो कोशिश यही की जाए कि जब खरबूजा खा लें तो उसके बीज ज़रूर सुखा लीजिए बच्चों के लिए बड़ों के लिए आप इसे दीगर मेवों के साथ भी मिला के खा सकते हैं जैसे कि खरबूजे के बीज के साथ आप खीरे के बीज भी मिला लीजिए मैं लिखूंगी खरब खीरे के तमाम बीजों के ऊपर मैं वक्त वक्तन वक्ता वक्तन लिखती जाऊंगी क्या पता किस वक्त किसकी नज़र से मेरी पोस्ट गुजरे और उसके लिए ये अच्छा वो फ़राहम करे मालूम की चीज़ इन श अपनी पोस्ट तमाम करती हूँ इस उम्मीद के साथ कि मैंने बेशक ये एक छोटा सा बड़ा ही आ, अच्छा वो नहीं है यानी ये कोई भरपूर नवान नहीं है छोटा सा सानवान है और बााहिर लगेगा कि ये क्या लेके बैठ गई लेकिन हकीक़त ये है कि जिस वक्त आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप मुझे दुआएं देंगे अगर मेरी पोस्ट आपकी नज़र से गुजरी चाहे वो ख़वा हो चाहे मर्द हो चाहे बच्चे हों तो फिर वो अच्छा महसूस करेंगे कि उन्होंने एक अच्छे उस पर अमल किया और यही मेरी ख़्वाहिश होती है कि मैं जो कुछ भी लिखूं वो सच पे मबनी हो हकीकत पे मबनी हो और उससे खुदा की मखलूक फ़ायदा उठाए तो क्यों ना हम फ़ायदा उठाएं आपकी मैं भी आपके इल्म से फ़ायदा उठाऊं आप भी मेरे इल्म से फायदा जो भी थोड़ा सा है मैं तो अपने आप को इल्म वाला कहती नहीं हूँ बहुत ही कम इम हूँ लेकिन जो कुछ भी मुझे मिलता है तो सबसे पहले मैं सोचती हूँ और बोलती भी हूँ अपने बच्चों से कि देखो मैं इसकी वीडियो बनाऊँगी तो आज मेरा एकदम मेरा कोई इरादा नहीं था खरबूजे के ऊपर या खरबूजे के बीजों पे लेकिन बस एकदम मेरे जहन में आ गया कि मैं बनाऊं और फिर मैंने तस्वीर भी ले ली उसके खरबूजे की जो अभी मैं आपके सामने दूँगी और साथ में मैंने बना भी ली तो मुझे उम्मीद है कि आपने पसंद की होगी इन ताला अल्लाह ताला आपको अच्छा रखे शादो आबाद रखे अपने बाल बच्चों के साथ आपके घरों के चराग रोशन रहें और ख़ूब रिस्क में तर और बरकत अता फरमाए परवरदिगार खुदा हाफि नासिर सिर्फ़ यमान अल्लाह